दोस्तों, इस प्यारी बिल्ली को रस्सी से बांधकर यह कमीना इंसान पेड़ में लटका देता है। फिर वहां बंदर आ जाता है। बंदर जल्दी से रस्सी खोल देता है और बिल्ली की चोट पर पट्टी करता है। पेड़ से ताजे केले तोड़कर लाता है और उसे खिलाता है। फिर दोनों बाग में जाकर सारे पेड़ों से फल तोड़ते हैं और खुशी खुशी खाते हैं। लेकिन एक दिन वही कमीना इंसान हंसता हुआ आ रहा होता है। तभी उसकी नजर बिल्ली और बंदर पर पड़ती है। फिर वह बिल्ली को उठा लेता है। ये देखकर बंदर को बहुत गुस्सा आ जाता है और उस कमीने इंसान की जबरदस्त पिटाई कर देता है। मगर ये कमीना इंसान बंदर को पकड़ लेता है और नदी में फेंकने ही वाला होता है। तभी पीछे से गोरिल्ला आ जाता है और जोर से दहाड़ता है। उसकी तो फट ही जाती है। दोस्तों, इस मासूम बिल्ली और प्यारे बंदर के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब तो बनता है ना?